गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, दिस इज़ मोहम्मद कैश खान प्रेजेंटिंग यू माई न्यू वीडियो लेक्चर ऑन फ्लैट रूफ एंड इट्स टाइप फ्रॉम यूनिट नंबर 4 ऑफ द बिल्डिंग मटेरियल कंस्ट्रक्शन। अर्लियर वी हैव ऑल्सो कवर्ड सम डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूफ सच एज पिच रूफ, स्लोप रूफ, फ्लैट रूफ, इंट्रोडक्शन पार्ट एंड डोम सेल्स एट्सेट्रा। फॉर देट यू कैन फॉलो द लिंक गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। नाउ एज वी नो रूफ इज़ द अपर मोस्ट पार्ट ऑफ द बिल्डिंग सपोर्टेड ऑन एनी स्ट्रक्चरल मटेरियल and covered with any roofing material. Here in the flat roof, slope is less than 10 degree. Generally means flat appearance is there, hence its name is flat roof. But it should be noted that roof have not to be laid perfectly level. That is, some slope must be provided for draining off the water or causing the rainwater to flow off rapidly and easily. The construction of flat roof is same as that of the floor, except that the top surface is made slightly sloping in case of flat roof. मतलब थोड़ा सा आपको 10 डिग्री तक का आपको उसकी स्लोप देना ही पड़ेगा। Now some advantages of flat roof. A roof which is nearly flat is known as 10 degree called as flat roof. Advantage is construction and maintenance should be easier, can be used for means the upper surface. The roof can be used as a terrace for playing, gardening, sleeping, etc. It should have to be better fireproof and good insulating. It should have to be more stable against the high wind. It should be overall economical, and they do not require any false ceiling, which is essential in case of pitched roof. And the construction of upper floor can be easily done over the flat roof if so required in future. मान लीजिए आपको मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनानी है तो फ्लैट रूफ होगा तो ही आपको मल्टी स्टोरी टाइप की बिल्डिंग बनेगी। मीन्स फ्लैट रूफ इज़ द ओनली ऑप्शन फॉर कंस्ट्रक्टिंग मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, दैट इज़ नॉट इन द केस ऑफ पिच्ड रूफ। दीज आर सम एडवांटेजेस। नाउ कम टू द डिसएडवांटेजेस। सम डिसएडवांटेजेस इंक्लूड्स आर ड्यू टू द हैवी टेम्परेचर वेरिएशन द फ्लैट सर्फेस कैन लीड टू द क्रैक श्रिंकेज। Also, it is difficult to locate and rectify some leak in the flat roof. The speed of construction is very much lower as compared to the pitched roof. The initial cost sometimes proved to be more than pitched roof due to its restriction on the span length. Flat roof is avoided sometimes. बहुत ज़्यादा span के length के लिए हम नहीं दे पाते हैं क्योंकि बीच में हमको कॉलम वॉलम कुछ देना होगा। तो अगर आपको बिना कॉलम के बैरियर के कुछ चाहिए, एक बड़ा सा हॉल टाइप का चाहिए, तो उस केसेस में आपका स्लोपी रूफ थोड़ा सा प्रीफर किया जाता है, मतलब पिच रूफ प्रीफर किया जाता है। ऑल्सो द सेल्फ वेट ऑफ फ्लैट रूफ इज़ वेरी वेरी हाई एंड वी कैन नॉट एम्प्लॉय फ्लैट रूफ इन केस ऑफ हैवी रेनफॉल रीजन और स्नोफॉल एरिया। मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड रिफर्स टू टाइप्स ऑफ फ्लैट रूफ। Some type of flat roof includes mud terrace roof, brick concrete roof or commonly called as Madras terrace roof, a jack arch flat roof, reinforced concrete or reinforced brick slab roof and Bengal terrace roof. One by one we will discuss all. So the mud terrace roof, it is the cheapest and fairly watertight form of roofing and is used where rainfall is less. It is made by white earth mud containing large amount of sodium salt, and it is commonly adopted in region of Punjab, MP, Madhya Pradesh, Maharashtra, etc., and in northern side also. So for constructing mud terrace roof, we will go for the following steps. Firstly, एक बड़ा सा इसमें हम जॉइस्ट लेते हैं, वुडन जॉइस्ट हो सकता है या आपका रोल्ड स्टील टाइप का जॉइस्ट हो सकता है। तो पहले तो हम उसको लगाएंगे, मतलब एक दिस रूफ कंसिस्ट ऑफ रोल्ड स्टील बीम दैट शुड बी ऑफ एडिक्वेट साइज एंड प्रॉपरली स्पेस्ड अकॉर्डिंग टू द स्पैन लेंथ अवेलेबल। द साइज़ मे बी इन द रेंज ऑफ 30x30x5 और 30x15x5 सेंटीमीटर, और 30 सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर जो है हम इसको प्लेस करते हैं पूरे स्पैन के अलॉन्ग। उसके अलावा उसके ऊपर जो है पीसेज ऑफ टीक बोर्ड 4 से 5 सेंटीमीटर का सागौन का जो लकड़ी है उसकी हम टीक बोर्ड को उस पर नेल करते हैं, मतलब उसको कील से उस पर नेलिंग करते हैं
उसके बाद फिर 2.5 सेंटीमीटर का जो वुड का टुकड़ा है, वुड का छीलन है उसी का, उससे हम उसको थोड़ा कवर करते हैं लेवलिंग के पर्पज़ से, विच इज़ देन कवर्ड बाई अ लेयर ऑफ वेल बर्न्ड ब्रिक ऑन एज। उसको ऊपर फिर हम एज के अलॉन्ग से ब्रिक्स रख देंगे। उस पर हम लाइम मोर्टार का यूज़ करते हैं। लेयर ऑफ ब्रिक शुड बी कवर्ड विद 8 to 10 सेंटीमीटर हो गया, यहाँ 110 लिखा है। इसको ऊपर फिर हम क्या करते हैं, पूरी की पूरी स्टिफ मड को कवर करते हैं, 8 से 10 सेंटीमीटर थिक की लेयर, पूरे जो भी आपने अभी ब्रिक ऑन एज लगा रखी है उसके ऊपर हम 8 से 10 सेंटीमीटर होगा, दिस इज़ नॉट 110, 8 to 10 सेंटीमीटर। फाइनल टॉपिंग उस पर फिर हम 2.5 सेंटीमीटर की गुड वाइट अर्थ, जिसमें आपका ज़्यादा अमाउंट होगा सोडियम सॉल्ट का, उससे हम फाइनल टॉपिंग करेंगे, मतलब फाइनल सर्फेसिंग कर देंगे। सबसे पहले क्या था, वुडन आरसी जो आपका रोल्ड स्टील जॉइस्ट था, या वुडन का भी हो सकता है, उसके ऊपर हमने टिक बोर्ड के 4 से 5 सेंटीमीटर को हमने कील से उसको वहाँ पे फिक्सअप किया। उसके ऊपर 2.5 सेंटीमीटर के जो लकड़ी है, 2.5 सेंटीमीटर थिक लकड़ी की पूरी जो भी छीलन है उसको उससे कवर करके उसके ऊपर ब्रिक को ऑन एज रखा। उस ब्रिक के रखने के बाद 8 से 10 सेंटीमीटर की हमने स्टिप मड को पूरा उससे कवर अप किया। फाइनल कोटिंग हम 2.5 सेंटीमीटर की गुड वाइट अर्थ से करते हुए इसको फाइनल टच देते हैं। स्लोपिंग कुछ इस तरह से रखते हैं कि स्लोपिंग आपका 1:30 होता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका ब्रिक कंक्रीट टेरेस रूफ। ब्रिक कंक्रीट टेरेस रूफ जैसे कि मड टेरेस था, तो मड टेरेस में हमने थोड़ा सा जो स्पैन लिमिटेड होता है, बहुत ज़्यादा हम दूर स्पैन नहीं कर सकते, और साथ ही साथ हेवी रेनफॉल के केस में वो थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, क्योंकि मड यूज़ किया है, और मड के साथ साथ उसमें जो है मड टेरेस रूफिंग में हम काउ डंग वगैरह से उसको बार बार हमको रिन्यू करना पड़ता है प्लास्टरिंग को, टॉप ऑफ द प्लास्टरिंग को। तो जब जहाँ पे उसके ब्रिक कंक्रीट टेरेस रूफिंग में जो रेनफॉल वाला उसका डिसएडवांटेज था, उसको ओवरकम करने के लिए हमने ब्रिक कंक्रीट टेरेस रूफ को अडॉप्ट कर लिया। तो वो चीज़ जो सॉल्यूशन हो गया इसका, कि ब्रिक कंक्रीट टेरेस रूफ में हेवी रेनफॉल में यूज़ कर सकते हैं। दिस टाइप ऑफ टेरेस इज एक्सटेंसिवली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम मद्रास स्टेट में, इसी वजह से इसका नाम भी मद्रास टेरेस रूफिंग है। नीचे में फिगर आप देख सकते हो। तो इसमें क्या करते हैं कि जो भी आपका RSJ लिखा है, रोल्ड स्टील जॉइस्ट है, गर्डर जो होता है उसके ऊपर फरिंग पीस है। फरिंग पीस क्या होता है, मतलब लेवल करने के लिए जो आप लकड़ी लगा रहे हो उसको फरिंग पीस कह रहे हैं। उसके ऊपर फिर सागौन के जॉइस्ट लगा करके उसके ऊपर फिर ऑन एज पे ब्रिक रखते हैं। ब्रिक रखने के बाद फिर ब्रिक बेड की कॉन्क्रीटिंग बनाते हैं, 1:1.5 रेशियो इस तरह से करके। 1 रेशियो ब्रिक का होता है, 1.5 रेशियो लाइम का होता है, इस तरह से हम करके कंक्रीट बनाते हैं ब्रिक बेड की, मतलब आधे ईंटे जो भी टुकड़े होते हैं उसको रखते हुए। उसके ऊपर फिर फाइनल हम टाइल्स वगैरह बिछा करके, टाइल्स मतलब खपरेल होगा यहाँ पे, तो फ्लैट टाइल्स को लगाते हुए उसको अच्छे से टैंपिंग करते हैं। टैंपिंग करने के बाद फाइनल कोटिंग देते हैं, 3 कोट कम से कम प्लास्टर करते हैं स्लोप देते हुए। इस तरह से बनता है हमारा मद्रास टेरेस रूफ। तो स्टेप्स हम जो बताएं अभी, टीक वुड होता है उसको हम किसी रोल्ड स्टील जॉइस्ट पर रखेंगे, सफिशियंट स्लोप देंगे 1:30 का। जो टेरेस के लिए हम स्पेशल टाइप के ब्रिक्स पोड अप करते हैं, जिसकी साइज़ 15x75x25 mm में है, जिसको हम डायगोनली रखते हैं। और जो कंक्रीट यूज़ करेंगे उसके लिए 1:1.5, 1 पार्ट लाइम का होगा, 1.5 सैंड का होगा। उसके ऊपर फिर हम कंक्रीटिंग करते हैं, मतलब ब्रिक ले कर दिया डायगोनल पैटर्न पे, उसके ऊपर ब्रिक बेड कंक्रीट है ये, जिसकी थिकनेस हम 10 सेंटीमीटर रखते हैं। फिर उसको टैंपिंग करके पीट के बीट करके बीट बीट वुडन बीट करके लकड़ी से हम 7.5 सेंटीमीटर कर देते हैं। रैमिंग करते हैं, फिर 3 दिन तक क्यूरिंग करते हैं उसकी। उसके ऊपर फिर हम जो फ्लैट टाइल्स हैं उसको लगते हैं। फाइनल में हम इस पर 3 कोट प्लास्टरिंग के देते हैं। तो इस तरह से हमारा ये रूफिंग बन जाती है। तीसरा आपका है जैक आर्च टेरेस रूफ। इन दिस टाइप ऑफ रूफ स्मॉल स्पैन ऑफ ब्रिक और कंक्रीट आर्चेज आर कंस्ट्रक्टेड विद रोल्ड स्टील जॉइस्ट विच आर सपोर्टेड ऑन द वॉल्स ऑफ द रूफ। जनरली द स्पैंड्रेल्स आर फिल्ड अप बाई सम इनर्ट मटेरियल ऑल्सो। स्पैंड्रेल क्या है, उसके नीचे का जो पार्ट है आर्च के नीचे का। तो जैक आर्च इज क्लासिकली डिफाइंड एज स्ट्रक्चरल एलिमेंट दैट प्रोवाइड्स सपोर्ट एट द ओपनिंग इन द मेसनरी।
रेगुलर आर्चेस, अनलाइक रेगुलर आर्चेस, जैक्स आर्चेस आर नॉट सेमी सर्कुलर, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें इस तरह का फॉर्म कर्व नहीं होता है, फ्लैट कर देते हैं उसको, तो कभी कभी इसको हम फ्लैट जैक आर्च भी कहते हैं। इंस्टेड दे आर फ्लैट इन प्रोफाइल एंड आर यूज अंडर सम सेम सर्कमस्टेंसेज एज लिंटल, जहाँ जहाँ जैसे लिंटल को प्रोवाइड करते हैं उसी तरह से करते हैं, बस ये है कि आर्चिंग का थोड़ा सा शेप आ जाता है, इस वजह से इसको जैक आर्च कह रहे हैं। तो ये थोड़ा सा इसका फोटो है, आप इसमें देख सकते हो, तो सपोर्ट वॉल पे इस तरह से सपोर्टेड है, बीच का जो पार्ट है कर्वी पार्ट उसको कभी कभी हम फिलअप कर देते हैं। ऊपर में फ्लोरिंग हो गई, ऊपर के जो पार्ट है वो स्पैंड्रेल है, तो उसको हम कंक्रीट से, लाइम कंक्रीट से हम उसकी कवरिंग कर देते हैं। इसके बाद आपका आता है आरसीसी और रिइंफोर्स्ड ब्रिक फ्लैट रूफ, अलग अलग है। रिइंफोर्स्ड, पहले हम रिइंफोर्स्ड ब्रिक कंक्रीट रूफ की बात करते थे, तो इन दिस ब्रिक आर लेड हॉरिजॉन्टली बिटवीन द स्टील बार एंड कंक्रीट मिक्स इज इंसर्टेड इन द जॉइंट। टॉप सर्फेस ऑफ द स्लैब इज प्लास्टर्ड विथ 2 सेंटीमीटर थिक सीमेंट मोर्टार एंड आफ्टर दैट वी विल अप्लाई 2 लेयर ऑफ हॉट बिटमिन फॉर मेकिंग दैट वाटर प्रूफ एंड ओवर दैट बिटमिन कोट अप्लाई 1 मोर कोट ऑफ नियरली 5 सेंटीमीटर थिक सीमेंट पेस्ट एंड एंड फाइनली वी प्रोवाइड सफिशियंट स्लोप एट द टॉप सर्फेस फॉर ड्रेनिंग ऑफ द वाटर। मतलब सिंपल है कि जो भी कॉन्क्रीटिंग इसमें ब्रिक का यूज़ कर रहे हैं, मतलब ब्रिक और ब्रिक के साथ साथ उसमें हम जो है यहाँ पे इस तरह देख सकते हो कि इस तरह से आप उसमें रिइंफोर्सिंग लगा रहे हो। तो दिस इज़ अबाउट द रिइंफोर्स्ड ब्रिक फ्लैट रूफ। आरसीसी रूफ तो आप जानते हो कि जनरली अडॉप्ट किया जाता है, आरसीसी रूफ मेड अप ऑफ कॉन्क्रीट एंड स्टील, दैट में बी ऑफ 2 टाइप, 1 वे स्लैब, LY बाई LX का रेशियो अगर 2 से ज़्यादा होता है तो 1 वे स्लैब है, नहीं और 2 या 2 से कम है तो उसको 2 वे स्लैब कहते हैं। किसी तरह का कोई बीम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है RCC में, मतलब कभी कभी जो आप क्या कहते हैं मेसनरी वॉल पे डायरेक्टली आप उसको रख सकते हो, इफ़ द स्पैन इज ऑफ वेरी स्मॉल स्पैन दैट इज़ 3 to 3.5 meter होगा यहाँ पे। इफ़ द स्पैन, और जैसे ही आपका स्पैन की लेंथ ज़्यादा होती है तो बीच में एक इंटरमीडिएटरी बीम आपको लगानी पड़ती है। तो ये आपका RCC स्लैब हो गया। इसके बाद लास्ट है आपका बंगाल टेरेस रूफ। दिस टाइप ऑफ रूफ इज़ कॉमनली अडॉप्टेड इन बंगाल टू कवर द वेरांदा एंड इज हेंस इज कॉमनली नोन एज बंगाल टेरेस रूफ। द कंस्ट्रक्शन प्रोसीजर इज consist of rafter having slight inclination and 1 inch penetrated into the wall. After that, battens are placed over this rafter with a spacing 15 cm and flat tiles उसके ऊपर रहेंगे और final जो भी आपकी finishing होगी वो jelly concrete से हम उसमें करते हैं। Thank you. For any query or suggestion, you can comment in the comment box. Thank you.